चैनल फ्रेंड्स मोटो ब्लॉग आपन सबको स्वागत। तो फ्रेंड्स एबे मु वर्तमान मंदिर फंदिर पूजा पूजा तो सब सरी जाए मोटो ब्लॉग रे मु वर्तमान मु एबे ऑफिस को जाऊँगी। आज जेहेतु दशहरा आउ दश तथा आउ पुणी थर कहीदेवा चाहिए दशमी पे आप समस्त को हार्दिक अभिनंदन और भगवान करंतु आप समस्ते बहुत आगे बढ़ंतु। तो फ्रेंड्स एबे मु दशमी पूजा मोर जेहेतु मोर निजर ऑफिस गोटे अच्छी कार्यालय अच्छी से ऑफिस रे जाकिना आज दशमी आम पूजा करूँ। पूजाटा मेन ऑफिस रे जाकिना दुर्गा पूजा करी आ दुर्गा पूजा सरले जाकिना आम अन्य जिनस करी। तो एबे सब आमर जो पिला माने स्टाफ मान सब रेडी रुडा कर देछंती मु गले पूजा आरंभ हो जिवो। तो एबे जाउची आउ तो पाग आज भयंकर अच्छी फ्रेंड्स एत सुंदर पाग मजा लगी जाउची। इटा होची आमर नेचुरल ब्यूटी। नेचर रु सुंदर किछि ना दुनिया रे नेचर टू भल किछि ना नेचर टू सुंदर किछि ना। व्हाट ए ब्यूटीफुल वेदर फ्रेंड्स आपण भी ए ब्यूटीफुल वेदर तथा ए रोड रो जर्नी रो एंजॉय करंतु। सुहाना सफ़र और ये मौसम हंसी हमें डर है हम खो न जाए कहीं। सुहाना सफ़र और ये मौसम हंसी व्हाट ए ब्यूटी यार ये सुंदर मौसम यार। तो सीटा पे आका दुर्गा पूजा मोर सब इम्पोर्टाट जहाँ कहूली दुर्गा पूजा पे करवा दुर्गा पूजा ऑफिस जीवा ऑफिस जाकि आपन को नेक्स्ट वीडियो सिटी करी। हाय फ्रेंड्स पुणी थर स्वागत करुच्ची। एबे मो ऑफिस रे पहुँच सारी ऑफिस रे मोर पूजा पूजा सब सरी जाइए। देखो आज मोर समय माँ दुर्गा पूजा पूजा सरी जाए ऑफिस रे। एटा हूँ मोर सीट एटा हूँ मोर टेबल। फ्रेंड्स आपण मन को वीडियो किपर लगला लाइक करेंगे शेयर करेंगे कमेंट करेंगे। वीडियो भल लगे आपन चैनल को सब्सक्राइब करदे। एटा हूँ मोर मोटो ब्लॉग रो आज सेकेंड वीडियो। तो फ्रेंड्स आपण मैंने यहपरी मत सहयोग करूँ चैनल को ग्रो करने साहय करूँ। तो फ्रेंड्स रही धन्यवाद। जय भारत जय ओडिशा जय जय।